नानी को मनाएंगे, रसमलाई खाएंगे, रसमलाई अच्छी, हमने खाई मच्छी, मच्छी में काटा, तेरा मेरा चांटा, चांटा लगा जोर से, हमने खाए समोसे। चांटा लगा, ऐसे नहीं मारते चांटा बाबा, ऐसे नहीं करते, प्यार से करते हैं। चांटा मारते खड़ा हो जा, और खेलेगा नहीं करूंगा। चलो आप वो खेलेंगे, आप क्या खेलेंगे? आज गेम खेल रहे गाइस हम। नमस्कार, ब्लॉग में आपका स्वागत है। नाइट ब्लॉग में आपका स्वागत है दोस्तों। तो आज हम गेम खेलेंगे। डुगू कौन सा गेम खेलोगे? एक मिनट, यहाँ पे क्या लगे यहाँ पे? ठीक है, आज हमारे डुगू की तबीयत ठीक नहीं है। चलो अब बैठो, चलो चलो बताओ। चलो आप भी रखो नीचे, आप एक हाथ नीचे रखो। पहले पालती मार लो, आप पालती मारो, पहले पालती मार के बैठो ऐसे। चलो बताओ, बोलो। ये कौन सा गेम है? अकड़ बकड़ वाला? नहीं, अकड़ बकड़ वाला। ठीक है, अब मम्मा करेगी। ठीक है, हाथ रखो आगे, अब हाथ आगे रख दो बस। चलो मम्मा करेगी। थोड़ा जोर से बोलो। चोर निकल के भागा, चोर को भी आने दो, टप्पेली बजाने दो, टप्पेली में तोता राम जी का पोता। ये आ गया, पीछे बोलो इसको। चलो तैयार हो गया। अब आप बताओ। आप ऐसे करो ना, फिर मारते हैं। फिर अब आप बताओ। आपको आता है ना ऐसे? अब मारते हैं फिर। अब आप बताओ। चलो आओ आओ आओ। हम भी ऐसे करेंगे। कौन सी गेम थी, क्या बोलते इसको? हाथी राजा, हाथी राजा। तो गाइस ये है गेम नंबर 2। आप करो। वो मारते हैं जय श्री राम। कौन गाड़ी कौन सा कर रहा था? वन में क्या वाला था? आज हम आपको खिलाते हैं वन वाला। आज मैं आपको पता है इंग्लिश में एक चीज सिखाऊंगी। बोलो वन वन बोल। बैठ के, ठीक है। अब इसके साथ नहीं करेंगे। हो गया। ऐसे करके कौन सा ताली बजाना है? कौन सा गेम खेलना है? गाइस डुगू को फीवर और कफिंग है 2-3 दिन से, तो काफी चिड़चिड़ा हो गया है। तो हम सोच रहे हैं कि इसको गेम खिला के, जिससे जो है थोड़ा सा एंटरटेन भी होगा और खुश भी रहेगा और जल्दी रिकवर भी होगा। तो बोला वन यू आर सो हैंडसम, यू आर सो हैंडसम। तो ये तो हिंदी में हो गया गाइस, लेकिन हमारे पहाड़ी में जो है एक अलग गाना है। तो वन को हम एक बोलते हैं जैसे। तो बोलो एक घुमा हाटे। आपको मालिश करूंगी। आप बताइए यहाँ पे। अब अच्छा ठीक है, मैं नया गेम खेलूंगा। आपने एक बार जैसे मैं करूंगा ना, वैसे करना। ठीक है, ठीक है। जैसे अभी मैं नया गेम खिलाने वाला हूँ अपने बच्चों को। ठीक है, मेरे बच्चे हंस रहे हैं, ये बड़ा बच्चा और ये छोटा बच्चा। तो 2 बच्चे हैं यहाँ पे मेरे। काट दिया तो चलो ठीक है, फेंक दे रहे हैं। तो सॉक्स उतार के सीधे फेंक दी बाहर। चलो अब मैं बताऊंगा गेम। जैसे मैं करूंगा ना, एक्शन वैसे देना। ठीक है, चलो चलो करो करो ना, करो तो सही। ये गेम है, ठीक है। बदलो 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 बदलो। अब गाइस इस गेम में क्या है कि एक्शन, यानी कि ये है एक्शन फाइंड करना है। यानी कि जो है, जो एक्शन यानी कि कौन स्टार्ट कर रहा है गेम को। तो ये
इसमें जो है एक जना और होना चाहिए जो कि बाहर रहेगा, रूम से बाहर रहेगा, और वो आके इन होएगा तो वो बताएगा कि एक्शन कौन यानी कि कैप्टन कौन है। एक अलग गेम है, तो इसमें बाहर वाला जो बंदा आएगा वो क्योंकि हम तो चेंज करते रहेंगे, तो उसको ढूंढना है कि बहुत सारा ग्रुप में उसको ढूंढना है कि कौन जो है अभी लीडर कौन है। हाँ, हाँ। हो गया, रुको नहीं लगा, क्योंकि ना तुम लोग मेरे पैसे को क्या कैसे करोगे? बस बस चलो कपड़े पहनो। तो मैं ऐसा लगाऊंगा, आप ऐसे हेलो दिखाऊंगा। हेलो हेलो डुगा हेलो तो गाइस अभी हम जो है डुगू की मालिश कर रहे हैं, और साथ में जो है डुगू के लिए लगाते हैं यूट्यूब पे कार्टून। तो यूट्यूब में जो है अरे क्या बात है, 2 सब्सक्राइबर बढ़ गए, 2 फॉलोअर बढ़ गए, वाह। इंस्टाग्राम पे 2 फॉलोअर आ गए जी, वाह वाह वाह। चेस्ट दे दो आप डुगो ये देखो, तो अब जो है हम यहाँ पे, तो गाइस अभी हम जो है डुगू की मालिश कर रहे हैं, अंजू आगे चेस्ट दे दो और लहसुन और लौंग का हमने जो है तेल बनाया हुआ है, गरम किया हुआ है। ये काफ़ी फायदेमंद बताया जाता है, घरेलू नुस्खा है, नुस्खा दे दो फोन दे दो मेरे को घरेलू नुस्खा। और डुगू के लिए कार्टून लगा दिए हमने, डुगू कार्टून देखेंगे ऐसे। ऐड आ रहा है अभी बेटा, ऐड आ रहा है, आपको हटाना आता है ऐड। तो देखो गाइस 2 साल का बच्चा भी जो है इतना होशियार हो चुका है कि अपने आप से ऐड को हटा दे रहे हैं। हाथ का बेटा आराम से मैंने भी तो ऐसे जो है आज के बच्चे, एडवांस बच्चे, ये वो देखो हाथ का बेटा तेज हो रहा है। तेज नहीं कपड़े का रखते कपड़ों के फिर हाथ अटक रहा है ये वो हाथ छोड़ दे ना जरूरी हो रही है अच्छी मालिश हो रही है गाइस। लहसुन और लौंग का तेल, क्योंकि